क्या आपने कभी रात के अंधेरे को फील किया है, महसूस किया है? आपको पता भी है कि रात का अंधेरा जो होता है वो हमारे लिए कितना ज़्यादा ज़रूरी होता है। जब दुनिया सो रही होती है तब कुछ लोग सपने देखते हैं, कुछ लोग सपने लिखते हैं। रात का अंधेरा अक्सर सबसे क्रिएटिव होता है। साइंटिस्ट हो, राइटर हो या आर्टिस्ट हो, उनकी इंस्पिरेशन कई बार इसी अंधेरे से निकलती है। एक रिसर्च कहती है आर्टिफिशियल लाइट ज्यादा हो जाए तो सिर्फ नींद नहीं, हमारी हेल्थ, नेचर, बर्ड्स सब सफर करते हैं। शायद हम अंधेरे से डरते डरते उसके गिफ्ट्स को भूल गए हैं। कभी अंधेरे में सिर्फ खुद से बात करके देखिए, इतना कुछ सुनाई देगा जो रोशनी में छुप जाता है।